Krishna Hari Hari Pon kiska Hari Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Ah Hari Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Aap kidhar aa jao aur hindi bhasha kidhar aa jao samne aa jao hindi bhasha kidhar aa jao Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama प्रभु जी अंग्रेजी में ट्रांसलेशन कर रहे हैं सबके पास में क्या है यू हैव ओके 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 एंड मणिमंजरी नहीं हरे कृष्णा व्हाट नेम यू हैव ओके और जसोधारा ओके रुस्की हरिवाल यू हैव ये हरे कृष्णा आप ट्रांसलेशन करेगा आप उसको दे दो वो बच्चे को वो भी कर लेगा थोड़ा आप एक जगह दूसरी जगह उसको दे दो आपके पास मुझे बैठा है ना आपके पास वहाँ और दे दो वो कर लेगा वो एक जगह कर लेगा आप एक जगह कर लेगा पांच करके कर लेगा ठीक है हरे कृष्णा हाँ उसको रखो बंदर से सावधान तब तक ढक कर रखो यहाँ भी बंदर है बंदर तो सब जगह इसको भी ढक कर रखो बंदर हरे कृष्णा ओम ज्ञानतिमिरामृतस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचंद्राय राधिकायै स्तदालये कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद भक्ताय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 बोल हरे राधिकायाय तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः
Navajaladalavatkatram Goramambojanitram Madhuramudharahasyam Charukandarpavesham Suranuram Munivandyam Krishna Chaitanyachandram Dalitanatanashaktim Tambaje Premamurtim Sriman Rasa Rasaram Bivam Shivatatasitaha Karsen Venusaner Gopir Gopinata Shiestanaha Badnan Prema Bara Prakampatikaro Grankintim Gati Dorakai Sankyatam Nijaloka Mangala Hare Krishna Dinam Nam Japan Ashus Natamaka Sameva hi jagannata jadikshur gata yatar gaur tanur vilochanamudam tanvan hari patva. Auspicious place made auspicious by the incomparable pastimes of Prema Purushottam Sachinandan Gaur Hari. You'll hear of the glories of this place and the resonance. So, as described here, Chaitanya Mahaprabhu coming, he came for the benefit of all living entities to distribute this Hare Krishna. He would chant on a piece of this Gopini door. The rope the sannyasis wear and the knotted rope. He was chanting the Maha Mantra, his hand shaking. Badnan prema para prakampitakoro grantin gati dorakai sankhyatam nijaloka mangala hare krishneti nam nam japan. Ashusnatam, his face bathed with his own tears. Samhega jagannath. He goes to visit Sri Jagannath Dev. So with this Chaitanya Mahaprabhu, he was staying not so far from here, and Sri Gambira. And here in the birth, the he was here one day with Gadadhar Pandit, Radharani's avatar in Goralila. He saw, and pointed out Chaitanya Mahaprabhu that here there was some sand. He uncovered the sand, then he showed Toto Gopina. He made the ask gate, now you please take this as your seva. Gadadhar Pandit took Kshetra Sannyas, residing in this dal. Here he, Chaitanya Mahaprabhu would come daily to hear Harikatha Srimad Bhagavatam from Gadadhar Pandit. Who can be a greater exponent of Srimad Bhagavatam than Gadadhar Pandit? He said in that every verse, there is only Radha Krishna Katha in this Srimad Bhagavatam. Whatever we're seeing is to our imperfect senses, but there's nothing but Hari Katha, Radha Krishna Katha. So therefore, Gadadhar Pandit is explaining how this is the true meaning, which I. And by his free will, then he returned to the Golok Dham as one lotus flower. And that lotus flower,
Radha Krishna's pastimes and Gauranga Mahaprabhu's pastimes are there. And he came here in Puri, he disappeared. He said that there are many different histories in different sanskrits, Chaitanya Mangal, Chaitanya their family came here. By the instruction of Advaita Charya, he invited Mahaprabhu to come by offering Ganga and Tulsi. Chanting Hari Hari, inviting him, please come down. He saw the terrible situation of the people of this age. So he knew that only Vrajendra Nandan Shyam Sundar can solve this problem. Advaitacharya himself, in every yuga, as Gaura Narayan, he distributes this Krishna Bhakti. But in this situation, he thought, only Mahaprabhu can save the fallen condition of these souls. And so he made this plea. And so, similarly, just before his disappearance, Advaitacharya, he said that to Mahaprabhu in Bengali that there is so much rice, the rice in the marketplace, and he indicated secretly that now you should leave this world. So Mahaprabhu took this opportunity here, and he entered one day in Totogopinath. And because Achinta Shakti is impossible. He was never seen again. Ask the pujari in some peaceful time, then they will show you the mark on his leg where he disappeared. Mahaprabhu disappeared. बोले श्री तोटागोपीनाथ की, बोले सच्चिदानंद गौर हरि की, बोले श्री भागवत महाराज की, पिताई गौर प्रेमानंद से हरि हरि जी हरे कृष्ण हरि बोल। हाँ हाँ, हम लोग ने अभी हरे कृष्ण, हम लोग ने नवद्वीप परिक्रमा के बाद में श्री महाप्रभु धाम में कहते श्री क्षेत्र में आए हैं। कहते नवद्वीप परिक्रमा को बाद में अगर जगन्नाथपुरी परिक्रमा नहीं की जाए तो नवद्वीप धाम परिक्रमा का पूरा फल नहीं मिलेगा, क्योंकि ये पुरी में जो जगन्नाथ जो महाप्रभु का लीला है इसको परिशिष्ट लीला बताया। परिशिष्ट मतलब समाप्त लीला है। महाप्रभु जैसे नवद्वीप में जन्म हुए, वहां पर महाप्रभु ने अपने सारे बाल्य लीला की है, अपना कैसर लीला की है, पौगन लीला की है, लेकिन उसको बाद में महाप्रभु कहते हैं श्री जगन्नाथपुरी आते हैं। इसलिए जब तक जगन्नाथपुरी परिक्रमा नहीं हो ना, तब तो पूरी परिक्रमा फल नहीं मिलेगा। सबको परिक्रमा तो फल कम्प्लीट ही है, लेकिन जो लोग जगन्नाथपुरी आए ना, आपको पूरा के पूरा के पूरा के पूरा फल आपकी नवद्वीप धाम परिक्रमा करने का सब पूरा फल आपको प्राप्त हो जाएगा। इसलिए ये परिशिष्ट लीला श्री चैतन्य महाप्रभु की। कहते अभी हम लोग ने जहां पर आए हैं, कहते ये स्थान का नाम है तोटा गोपीनाथ। क्या स्थान का नाम है? तोटा गोपीनाथ। हरे कृष्ण, यू कैन क्लोज दिस डोर, दिस क्लोज दिस डोर। हरे कृष्ण हरे कृष्ण। इसलिए कहते ये इस स्थान का नाम तोटा गोपीनाथ नाम क्यों पड़ा है? कहते ये जगन्नाथपुरी भी एक तरह का वृंदावन है, एक तरह का ये वृंदावन। जैसे कृष्ण जैसे वृंदावन धाम में उन्होंने पूरा लीला की है,
वहां पर गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन राधा रमन राधा श्याम सुंदर राधा गोकुलानंद जैसे श्री अब पूरी हमारे वृंदावन में ये सब दर्शन मिलेगा आपको भी उसी तरह जगन्नाथ पुरी में भी जो सारे ठाकुर इसलिए गोपीनाथ अभी दर्शन करेंगे इसको बाद में राधा गिरिधारी दर्शन करेंगे राधा श्याम सुंदर राधा मदन मोहन आज ये सारे ठाकुर को दर्शन करेंगे इसलिए एक तरह का ये अभिन्न वृंदावन है इसलिए तरह तोटा गोपीनाथ मतलब क्या होता है जैसे वृंदावन में गोपीनाथ जी कहाँ से प्रकट हुए हैं बोले श्री जमुना किनारा में वहां पर श्री बंसी भट्ट को नीचे ये गोपीनाथ जी प्रकट हुए ठीक उसी तरह कहते यहाँ पर गोपीनाथ जी कहाँ प्रकट हुए हैं बोले यहीं से इसलिए ये स्थान का नाम है तोटा गोपीनाथ बोले तोटा गोपीनाथ का मतलब क्या है बोले तोटा मतलब होता है उड़ीसा भाषा में तोटा तोटा मतलब होता है जहाँ पर सुंदर सुंदर आम की वृक्ष हो कटहल की वृक्ष हो जहाँ पर नारियल का वृक्ष हो जहाँ पर सुंदर सुंदर बेली चमेली जोई मालती केतकी सुंदर सुंदर जहाँ पर श्री फूल लगा हुआ हो हैं उसको कहते हैं उड़िया भाषा में तोटा है तोटा और गोपीनाथ मतलब जहाँ पर श्री गोपीनाथ है इसलिए यहाँ पर पहले जैसे वृंदावन में गोपीनाथ जी बंसी भट्ट को नीचे प्रकट हुए हैं इसलिए पहले यहाँ पर एक बहुत बड़ा बरगद वृक्ष था जैसे कृष्ण बंसी भट्ट में बंसुरी बजाए यहाँ पर भी पहले यहाँ पर विशाल श्री सुंदर बरगद का पेड़ था बड़ा सुंदर बरगद का पेड़ था इसलिए एक दिन श्री चैतन्य महाप्रभु हैं एक दिन प्रेमावेश में कहा जाओ कहा पाऊं ब्रजेंद्र नंदन ब्रजेंद्र नंदन बिना फाटे मुरपो एक दिन महाप्रभु हाथ उठा करके कहां जाने पर मैं श्री श्याम सुंदर मिलेंगे कहां जाने पर हमें कृष्ण मिलेंगे एक दिन महाप्रभु हाथ उठा करके पागल होकर के हैं महाप्रभु दौड़ दौड़ करके श्रीमन महाप्रभु यहीं पर आए इसलिए ब्रजेंद्र नंदन के बगैर मेरा छाती फट रहा है करते करते यहीं पर आए जब आए तब जितने महाप्रभु का भक्त लोग थे सबके सब महाप्रभु का फल किए बोले महाप्रभु कहाँ जा रहे बोले क्यों कभी कभी महाप्रभु बेहोश होकर गिर पड़ते थे कभी कभी समुद्र में छलांग लगा देते थे कभी कभी तो गंभीरा में रहते हुए रात में चले जाते थे पता नहीं कहाँ कहाँ महाप्रभु चले जाते थे मिलना बड़ा कठिन है इसलिए महाप्रभु को पीछे पीछे सबके सब भागे भक्त आए महाप्रभु यहीं पर आए यहीं पर आ करके उन्होंने यहाँ के रेतियों को खोदना शुरू कर दिया उनको पीछे पीछे राय रामानंद स्वरूप दामोदर और श्री हमारे श्री गदाधर पंडित महाप्रभु को पीछे पीछे आ रहे थे आते आते महाप्रभु यहाँ से रेती खोदते खोदते जो तोटा गोपीनाथ है ना उनका सर दिखाई पड़ा महाप्रभु ने बोले गदाधर यहाँ से एक दिव्य रत्न निकलने वाले है ये रत्न को मैं तुम्हें देना चाहता हूँ क्या रत्न को तुम लोगे बोले प्रभु आप कोई चीज दोगे मैं वो चीज को ग्रहण नहीं करूंगा जरूर वो चीज को मैं ग्रहण करूंगा इसलिए उन्होंने मिट्टी खोदते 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 श्री गोपीनाथ जो ठाकुर जी जैसे वृंदावन में बंसी भट्ट को नीचे जैसे गोपीनाथ प्रकट हुए वहां पर भी बट वृक्ष था यहीं पर महाप्रभु अपना श्री गोपीनाथ जी को यहीं से उन्होंने प्रकाशित किया है बोले श्री गोपीनाथ की बोले श्री तोटा गोपीनाथ की उन्होंने यहीं पर विग्रह का प्रकटित किया है तो यहाँ पर प्रश्न होता है भैया यहाँ पर जंगल से और मिट्टी को नीचे कैसे रेती को नीचे गोपीनाथ कैसे प्रकट हो गए ये गोपीनाथ जी आए कहाँ से इसलिए हमारे गौड़ीय वैष्णव का जो विचार है बहुत अच्छे विचार देते हैं कहते कृष्ण महाप्रभु अभी कौन सा भाव में विभावित बोले राधा रानी के भाव से महाप्रभु राधा जी के भाव में महाप्रभु विभावित है महाप्रभु विभावित राधा भाव में यद्यपि कृष्ण सभी भक्तों का हृदय में रहते हैं सभी भक्तों के हृदय में ठाकुर जी रहते हैं रहने पर भी लेकिन पूर्णतम रूप में किसके हृदय में कृष्ण रहते हैं बोलो राधा जी के हृदय इसलिए कहते ना भगवान कहते हैं वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम गोविंद कहे न मामा वैष्णव परायणा
बार करुणा कर वैष्णव गोसाई पतित पवन तोमा बिना के हनाई। श्याम सुंदर राधा जी के हृदय में भक्तों का हृदय में विश्राम करते हैं, लेकिन राधा जी के हृदय में पूर्णतम रूप में श्री राधा जी के हृदय में कृष्ण की निवास है। मानो यहाँ पर महाप्रभु राधा में विवाहित है, कहाँ जाने पर श्याम सुंदर मिलेंगे, कहाँ जाने पर श्याम सुंदर मिलेंगे। इसलिए श्री महाप्रभु यही आकर के मानो ये गोपीनाथ है, कहाँ से प्रकट हुए, श्रीमन महाप्रभु का हृदय है। और महाप्रभु का जो हृदय है और राधा रानी की भाव में विवाहित महाप्रभु का हृदय है, इसलिए उनका नाम गोपीनाथ। किसका इनका नाम क्या है? गोपीनाथ है, जो गोपियों की जो नाथ ये श्री गोपीनाथ है। इसलिए कहते आप देखना राधा रानी हर जगह में, देखो राधा रानी का रंग कैसे है, बोलो गोरे है, लेकिन यहाँ राधा रानी का रंग देखो काली है। पृथ्वी में और कहीं भी राधा रानी की अपने रंग को कभी अपने काली नहीं देखोगे। पृथ्वी में केवल एक स्थान है जहां पर राधा रानी का आप काले रंग दिखोगे। बोले क्यों? जैसे हमारी भक्ति प्रज्ञा ने श्रील केशव गोस्वामी महाराज, हर मंदिर में देखोगे कृष्ण काले, लेकिन हमारे गौड़िया संप्रदाय में कृष्ण का रंग कैसे है? सफेद। बोले क्यों? बोले राधा चिंता निवेश है ना जस्य कांतिर विलोभिता। श्याम सुंदर ने राधा रानी की चिंता करते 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 जैसे कृष्ण ने जैसे सफेद मतलब गौर रूप धारण किए, कहते उसी तरह यहाँ पर राधा रानी। इसलिए राधा जी का एक नाम है श्यामा। हाँ देवी कृष्णमयी प्रक्ता राधिका परा देवता सर्व लक्ष्मीमयी सर्व कांति सन्मोहिनी परा। एक राधा जी का नाम है कृष्णमयी। कृष्णमयी मतलब कृष्णमयी मतलब क्या? कृष्णदास कविराज गोस्वामी कहते हैं कृष्ण जार बाहर भीतर, कृष्ण इनके भीतर भी है और कृष्ण उनकी बाहर भी है। इसलिए राधा जी का एक नाम श्यामा है। श्यामा मतलब क्या है? जो श्याम रंग में जो रंगी हुई। इसलिए कृष्ण का नाम श्याम और राधा जी का नाम श्यामा। इसलिए यहाँ पर श्री राधा जी कृष्ण चिंतन करते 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 इन्होंने एकदम श्यामा रूप धारण की। बोला अभी प्रश्न ही राधा रानी कहाँ से आ गई? कृष्ण तो राधा जी के हृदय से प्रकट हुए, पर राधा रानी कहाँ से आ गई? बोले उसी समय श्री गदाधर पंडित थे। कहते गदाधर पंडित कौन है? बोले श्रीमती राधा रानी। इसलिए मानो गदाधर पंडित ने जब गोपीनाथ प्रकट हुए, अभी राधा जी के बगैर कृष्ण आधा है, इसलिए यहाँ पर श्री गदाधर पंडित राधा जी का धारण किया। आप देखोगे यहाँ पर, लेकिन राधा रानी को देखोगे हर जगह पर, देखोगे राधा रानी कृष्ण के बाम तरफ में, लेकिन केवल हर मंदिर में देखो, केवल गोपीनाथ मंदिर में देखोगे राधा रानी कृष्ण की बाम तरफ में नहीं, कहां पर रहती है? डाहन तरफ में, कृष्ण की डाहन तरफ में है, डाहन तरफ में। बोले कारण क्या? बोले कारण है कभी राधा जी की जो छोटी बहनी श्री अनंग मंजरी, कभी उन्होंने राधा जी बोले तुम मेरे से वर मांगो, तुम बड़ी कृष्ण सेवा करती हो। उनका नाम ही राधा है। राधा मतलब ये क्या? जो कृष्ण की संपूर्ण रूप में आराधना करती हैं। बोले बताओ तुम्हारे मन में क्या इच्छा है, क्या चाहती हो? तब श्री अनंग मंजरी ने कहा मेरे को कभी राधा जी की कृष्ण की बाम तरफ में भी मेरे को स्थान दो, अब तो हर समय खड़ी रहती हो, इसलिए कभी मुझे भी तो सेवा की मौका दो। बोले कोई बात नहीं, जब कृष्ण गोपीनाथ नाथ रूप में आएंगे ना, कलयुग में गोपीनाथ बनकर आएंगे, फिर तो मैं अपना स्थान में छोड़ दूंगी, मेरे स्थान पर तुम खड़े हो जाना। इसलिए गोपीनाथ मंदिर में देखोगे राधा रानी कृष्ण की बाम पार्श्व में नहीं, यहाँ पर बाम पार्श्व में इनकी अनंग मंजरी होगी बाम पार्श्व में। इसलिए राधा रानी को देखोगे दान तरफ में श्री राधा रानी को खड़े देखोगे, और यहाँ पर देखोगे यहाँ पर श्री ललिता सखी को देखोगे, यहाँ पर श्री ललिता सखी देखोगे। बोले ललिता सखी कहाँ से आ गई? बोले जो स्वरूप दामोदर है वही कृष्ण लीला में ललिता, महाप्रभु लीला में स्वरूप दामोदर, वो स्वरूप दामोदर भी वहां पर थे। इसलिए श्री स्वरूप दामोदर ने श्री
ललिता सखी रूप में प्रकट हो गई, ललिता सखी रूप में, और श्री गदाधर पंडित श्री राधा रानी के रूप में प्रकट हो गई। इसलिए ये स्थान का नाम तोटा गोपीनाथ, तोटा मतलब होता है बगीचा, गोपीनाथ मतलब जिस बगीचा के अंदर में श्री ठाकुर जी, जिस बगीचा में श्री ठाकुर जी है, इसलिए इनका नाम है। देखो हर जगह में देखोगे कृष्ण को खड़े हुए, कहीं भी देखोगे कृष्ण को खड़े हुए, लेकिन केवल एक ही जगह में देखोगे कृष्ण को बैठते हुए। प्रश्न है फिर कृष्ण यहाँ बैठे क्यों, हर जगह में तो कृष्ण खड़े हैं, तो कृष्ण यहाँ पर फिर बैठे क्यों? इसके पीछे दो तीन कारण गुरुदेव बताते हैं। पहला कारण गुरुदेव बताते हैं, श्रीमन महाप्रभु यहाँ पर रोज कथा सुनने आते थे गदाधर पंडित के पास। जब कथा सुनने आते थे तब यहाँ पर कथा गदाधर पंडित सुनाया करता था, है? गदाधर पंडित कथा सुनाते थे, जब कथा सुनाते थे, लेकिन कौन बैठ कर सुन रहे हैं? बोले चैतन्य महाप्रभु। कथा कौन सुना रहे हैं? गदाधर पंडित। गदाधर पंडित है कौन? बोले श्री राधा रानी। अभी जहाँ राधा रानी कथा सुना रही है, अब देखोगे साधारण भक्त लोग जब कथा सुनाते हैं वो कथा में कितने रस होता है, कितने रस होता है, और जहां पर स्वयं राधा रानी कथा सुनाएगी अब समझो वो कथा कितना मीठा नहीं होगा, वो कथा कितना मधुर नहीं होगा, हैं? कथा कितने मीठा नहीं होगा, क्योंकि उनकी कथा में उतना शक्ति है जो जितना कृष्ण को प्रेम करते हैं। इसलिए बोले भागवत कथा तो अमृत था, भागवत कथा तो अमृत है, लेकिन कहते सुख मुखात अमृत द्रव संयुतम, लेकिन वो जब कथा श्री सुखदेव गोस्वामी के मुंह से जब कथा निकली है ना, वो कथा की विशेष रस आ गया। बोले क्यों? सुख मुखात अमृत द्रव संयुतम, बोले सुखदेव गोस्वामी की मुंह से जब कथा निकली वो ज्यादा मीठा हो गई। बोले क्यों, कारण क्या? बोले कारण है कहते ये सुख कौन है? बोले प्रिया सुख श्री वृषभान जाया। कारण इसलिए यही कारण था कि ये राधा रानी की ये प्रिय सुख है, ये कोई साधारण तोता नहीं, ये राधा रानी के निकुंज महल में रहने वाले, राधा रानी की सारे लीलाओं को जो दर्शन करने वाले, ये श्री तोता है, इसलिए साधारण तोता नहीं, ये राधा जी की एक सही ले, राधा जी की एक सखी है, इसलिए जो राधा रानी की लीलाओं को दर्शन किया है, और राधा रानी जहां पर कथा सुनाएगी फिर तो कथा कितना मीठा नहीं होगा। इसलिए श्रीमन महाप्रभु क्या करते थे, यहाँ आकर क्या करते थे, साक्षात गदाधर पंडित से कथा सुनते थे। जब गदाधर पंडित से कथा सुनते थे, देखो कथा की सबको कथा अच्छी लगती है, कथा अच्छी लगती कि नहीं? अच्छी लगती है कथा, लेकिन आप बता सकते हो कथा सबसे ज्यादा किसको अच्छी लगती है? बोलो, कथा भगवान की कथा को बताया, तब कथा मृतम तप्त जीवनम कभी विरीडितम कल्मषापहम श्रवण मंगलम श्रीमदाततम भुवि गृणन्ति ते भोरिदायजना। राधा रानी कथा की महिमा राधा रानी गाती है, कथा कितने अच्छा है, कथा अमृत है, तप्त जीवन को शांत कर देती है, कल्मस को नाश करती है, कथा मधुर है, कथा की कितना विशेषण राधा रानी कहती है, कथा की कितना महत्व है, कथा सबको अच्छी लगती है। अब बताओ सबसे कथा किसको ज्यादा अच्छी लगती है? कृष्ण को, कृष्ण को जितना अच्छी लगती है कृष्ण कथा, और किसी को इतना अच्छी कृष्ण कथा नहीं लगती है। इसलिए चैतन्य महाप्रभु का रूप में क्यों आए? कारण यही है, क्योंकि कृष्ण में जो माधुर्य है, कृष्ण में जो रस है, वो कृष्ण को पता नहीं, उसको पूर्ण रूप में कौन आस्वादन करती है? राधा रानी आस्वादन करती हैं। इसलिए कृष्ण स्वयं अपना रस को, अपना कथा को, अपना माधुर्य को आस्वादन करने के लिए कलयुग में श्री सच्चिदानंद श्री गौर हरि बन करके श्रीमन महाप्रभु आते हैं। बोले श्री सच्चिदानंद गौर हरि की, बोले श्री चैतन्य महाप्रभु की, सब सो रहे लगता है। इसलिए कृष्ण कथा सबसे ज्यादा कृष्ण को अच्छी लगती है, और जहां साक्षात श्री राधा रानी कथा सुनाएगी फिर कितना मीठा नहीं होगा। इसलिए जब गदाधर पंडित कथा सुनाते थे महाप्रभु तो सुनते थे, फिर गोपीनाथ जी क्या करेंगे? बोले भैया राधा रानी कथा सुना रही है, इतने मीठा कथा, इसलिए श्री गोपीनाथ जी भी
बैठ कर कथा सुनते, इसलिए कथा सुनते समय हम कैसे कथा सुनते, बैठ करके कथा सुनते। इसलिए गुरुदेव कहते थे ये गोपीनाथ किस लिए बैठे हैं, कथा सुनने के लिए बैठे हैं। गुरुदेव बोलते थे ये एक कारण है क्यों गोपीनाथ जी बैठे हैं। ये बोले द्वितीय कारण क्या है, बोले कृष्ण तो एक जगह पर बैठे, दूसरे जगह पर कहां बैठे। बोले जब रासलीला हो रही थी, रासलीला में गोपियों ने जब गोपी गीत गाए, कृष्ण जब गोपियों को बीच में मन्मथ का मन्मथ रूप लेकर प्रकट हुए हैं, कोटि कंदर पर रूप लेकर प्रकट हुए, वहां पर गोपियों ने अपना चुंदरी को निकाले, अपना चदर को निकाले, चदर को निकाल करके वहां पर उन्होंने आसन किया, आसन करके वहां पर कृष्ण को उन्होंने बैठाया। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी कहते भैया ये कौन बैठा है। बोले यद्यपि समाधि सुविधिरपि पश्यति न तव नखाग्र मरीची। इसलिए कहते हैं ना कृष्ण देव भवंतम वंदे, कृष्ण देव भवंतम वंदे, मन मानस मधुकर अर्पय निज पद पंकज मकर, कृष्ण देव भवंतम वंदे, यद्यपि समाधि सुविधिरपि पश्यति न तव नखाग्र मरीचि, इदं विशामि निशम्यत वाच्युत तदव कृपान्वित वीचि, कृष्ण देव भवंतम वंदे, कृष्ण देव भवंतम वंदे, कृष्ण देव भवंतम वंदे। भले जिनकी दर्शन तो दुर्लभ है, कहते यद्यपि समाधिसु विधिरपि पश्यति न तव नखाग्र मरीचि। कहते ब्रह्मा जिनकी कठोर तपस्या करते हुए दर्शन, तो दूर की बात छोड़ दो, चरण की नख की छटा को भी जो दर्शन नहीं कर पाते हैं, कौन ब्रह्मा। लेकिन आज जो शेष महेश गणेश दिनेश सुरेश जाहि निरंतर ध्यान में, ऐसे जो भगवान हैं जिनको ब्रह्मा शंकर इंद्र चंद्र तपस्या करते हैं लेकिन तब भी दर्शन नहीं कर पाते, लेकिन आज कृष्ण कहां पर बैठे हुए, बोले गोपियों की चुंदरी चदर की को आसन बना करके भगवान उनकी उनकी चुंदरी के आसन के ऊपर बैठे हुए। मतलब क्या है, मतलब है भगवान जिनको प्रेम में बसीभूत होकर के गोपियों की और उनको जोगेश्वर भी जोगेश्वर होते हुए भी इनकी चुंदरी के ऊपर कृष्ण बैठे। इसलिए गुरुदेव कहते थे दूसरा स्थान ये है जब कृष्ण बैठते हैं, कृष्ण बैठते हैं। कहते गुरुदेव बोले तीसरा स्थान क्या है, कृष्ण क्यों बैठे हैं, कारण क्या। बोले कारण है, बोले जिस समय श्री गदाधर पंडित महाप्रभु जब संसार छोड़कर चले गए, महाप्रभु लीला संवरण करके चले गए, अभी गदाधर पंडित कृष्ण महाप्रभु का विरह में इतने दुखी हो गए महाप्रभु का विरह में, उनसे और खड़ा नहीं हो जा सकता है। कृष्ण जब चले गए राधा रानी क्या करेगी, इसलिए अभी महाप्रभु का विरह में अत्यंत विरहित। बोले प्रभु हमसे और सेवा नहीं हो पा रहे, और अब और कोई सेवक को ढूंढ लो, मेरे से सेवा नहीं होगा। अभी राधा रानी जैसे सेवा करेगी और कोई सेवा कर सकता है। कृष्ण बोले भैया अगर तुमको इतना कष्ट हो रहा है ना, कोई बात नहीं मैं बैठ जाता, इसलिए तुम अच्छी तरह से सेवा कर लो, मैं बैठ जाता हूँ। इसलिए श्याम सुंदर ने क्या किया, यहाँ पर श्री श्याम सुंदर गोपीनाथ जी यहाँ पर उनने बैठ गए। इसलिए उसको पीछे गुरुदेव ने बहुत बहुत कारण बताते थे ये गोपीनाथ जी किस लिए बैठा हुआ विग्रह, उनको क्यों ये बैठा हुआ विग्रह है। इसलिए ये स्थान का नाम पड़ गया तोटा, गोपीनाथ नाम पड़ा है। यहीं पर श्री गदाधर पंडित जब गोपीनाथ जी को सेवा करते थे, श्री नित्यानंद प्रभु एक समय बंगाल से जगन्नाथपुरी आए। जब जगन्नाथपुरी आए, देखो नियम है, जैसे आप किसी रिश्तेदार घर में जाओगे, अब कुछ परिवार घर में जाओगे, अब देखना कभी खाली हाथ से नहीं जाओगे। खाली हाथ से जाओगे कुछ ना कुछ मिठाई हो, कपड़ा लता हो, क्योंकि आप उनको प्रेम करते हो, आप उनको प्यार करते हो, इसलिए आप कुछ ना कुछ ले करके जाओगे, वैसे नहीं जाओगे। ये एक प्रीति की लक्षण है। इसलिए मेरे जो गुरुदेव थे ना, मेरे गुरुदेव जब बंगाल से यहाँ आते थे, मेरे गुरुदेव जब आते थे ना, वहां से बढ़िया बढ़िया फल लेकर के, बढ़िया बढ़िया फल लेकर के, वहां से कपड़ा लेकर के यहाँ पर आते थे।
आ करके मेरे गुरुदेव क्या करते थे, उन्होंने ला करके ना सबसे पहले अपना मंदिर में नहीं, पहले ये तोटा गोपीनाथ के लिए निकालेंगे बढ़िया बढ़िया फल कपड़ा, फिर हरिदास ठाकुर समाधि के लिए, फिर गंभीरा के लिए, सिद्ध बकुल के लिए, और हमारे गुरु जी के मंदिर के रास्ता में दो तीन मंदिर आज हम जाएंगे, सभी के लिए अच्छे अच्छे प्रसाद को पहले निकालेंगे, क्योंकि ये धाम के देवता, क्योंकि जैसे हम परिवार में कहीं जाए रिश्तेदार में जब उनके लिए लेकर के जा सकते हैं, लेकिन ये दुनिया हमें कुछ भी नहीं देने वाला। अब इतना दुनिया सारा दुनिया को जिंदगी भर सेवा करो, जिंदगी भर सेवा करो, लेकिन किसी को जगत में खुश नहीं कर सकते, कोई आपके ऊपर खुश नहीं होगी, जिंदगी भर जीवन दे दो, लेकिन ठाकुर जी के लिए थोड़ी सी करो ना। सुदामा जी दो मोटी चिड़वा दिया, ठाकुर जी त्रिभुवन का राज्य दे दिया, भगवान की अंगुल कट गई, द्रौपदी थोड़ी बैंडेज कर दी, ठाकुर जी सोच रहे भैया कब समय आए, इनकी ऋणी कब हम उतारे, इनकी ऋणी कब हम उतारे। इसलिए भगवान के लिए करोगे ना इतना करो, ठाकुर जी के लिए ठाकुर हमारे लिए इतना करेगा, इतना करेगा ठाकुर जी। लेकिन दुनिया के लिए सारा जीवन दे दो, थोड़ी सी कोई अगर भूल चुक हो जाए ना, बोले तुम हमारे लिए क्या किया हो, तुम हमारे लिए क्या किया हो, देखना जिंदगी भर सेवा करो, लेकिन थोड़ी सी इधर सोचेगा नहीं जिंदगी भर सेवा किया, लेकिन ठाकुर जी ऐसे नहीं। इसलिए हमारे गुरु जी जब आते थे पहले सब ठाकुर जी के लिए निकाले, गोपीनाथ में दे देना, गंभीरा में दे देना, अभी भी जिस मंदिर में जाता हूँ ना अभी भी मेरे को बोलते हैं आपको गुरु जी मंदिर में, इसलिए मैं भी कोशिश करता हूँ हर मंदिर में। अभी तोटा गोपीनाथ के लिए लाया, वहां से केले सेब अंगूर लाया, अभी तोटा गोपीनाथ में दिया, अभी दूसरे मंदिर में तीन चार मंदिर में जाएंगे, हम भी थोड़ा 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 मंदिर के लिए दे करके जाता है, कैसे ठाकुर जी की सेवा होगा। ये सब ठाकुर जी महाप्रभु की भक्तों के द्वारा सेवित विग्रह है, महाप्रभु भक्तों के द्वारा सेवित विग्रह है। इसलिए सब नित्यानंद प्रभु जब आए बंगाल से, वो खाली हाथ से नहीं आए, गोपीनाथ के लिए कपड़ा लेकर के आए हैं, और इनके लिए उधर के चावल है बड़ा, सबसे बंगाल में सबसे जो बढ़िया कीमती चावल, एक तो चावल है जिसको गोविंद भोग चावल कहते हैं, वो केवल गोविंद, वो अगर यहाँ पर रसोई बनेगा ना चारी तरफ में, जैसे बासमती चावल है ना सुगंधी, वो गोविंद भोग चावल चारी तरफ में खुशबू खुशबू निकलता है, हैं? इसलिए वो एक अच्छे चावल लेकर गोपीनाथ जी के लिए आए, तब उन्होंने गदाधर पंडित को जिया, और गदाधर पंडित ने वो चावल बनाया, चावल बना करके साग सब्जी कहाँ से लाएंगे बैरागी लोग, उस समय यहाँ पर जंगल जंगल था, यहाँ पर जंगल जंगल था, इसलिए उन्होंने क्या किया, यहाँ से साग सब्जियों को उन्होंने संग्रह किया करके एक सब्जी बनाया है, साग बना दिया, फिर भगवान को चाटनी बड़ा प्यारा है, चाटनी वगैरह, इसलिए कहाँ से टमाटर लाएंगे, यहाँ पर जो इमली के पेड़ है ना, इमली के कोमल कोमल पत्ते ले आए, पत्ते ला कर इमली के पत्ते को उन्होंने उसमें चाटनी बनाई, उसमें चाटनी बनाई, बना करके उन्होंने ठाकुर जी को भोग लगाया, जो भोग लगाया चैतन्य महाप्रभु गंभीरा में रहते थे, महाप्रभु तो सब जानते हैं क्या नहीं जानते हैं, इतने में महाप्रभु ने समुद्र में स्नान किया और करते करते यहीं पर आ गए, आकर के बोले क्यों गदाधर जी, नित्यानंद प्रभु स्वयं बंगाल से इतने बढ़िया चावल लाए और गदाधर पंडित कौन, राधा रानी है, राधा रानी ने रसोई बनाया, और भोग किसको लगेगा, बोले गोपीनाथ जी को, बोले नित्यानंद प्रभु चावल लाए राधा रानी बनाया, भोग लगेगा गोपीनाथ जी को, बोले क्या उसमें हमारा हिस्सा नहीं है, तुम अकेले चाहते खा लोगे, मेरे को निमंत्रण नहीं दोगे, बोले प्रभु हमारी तो अहोभाग्य है जो कि आप स्वयं आओगे और आप भी ग्रहण करोगे तो हमारी अहोभाग्य है, बोले प्रभु जरूर आपको इसमें हिस्सा है। पर यहीं पर श्रीमन महाप्रभु प्रसाद को सेवन किया, पर महाप्रभु जो प्रसाद पाए ना, जैसे गुरुजी प्रसाद पाने के बाद हम क्या करते हैं, भक्त लोग लूटपाट करते हैं, लूटपाट करते हैं, हमें प्रसाद दो, हमें प्रसाद दो, हमें प्रसाद दो, इसलिए जब श्री महाप्रभु यहाँ पर प्रसाद पाए और जितने भक्त लोग थे ना लूटपाट करके, महाप्रभु का जो अवशिष्ट पतले में जो प्रसाद बच गया, सारे भक्त लोग लूटपाट करके सबके सब यहीं पर छीनातानी करके सबके सब महाप्रभु की प्रसाद को यहीं पर सेवन किया है। इसलिए कहते जो गोपीनाथ है, कहते हमारी संप्रदाय में विशेष करके तीन ठाकुर है, गोविंद गोपीनाथ और मदन मोहन। बोले गोविंद देव कौन है, कहते श्री मदन मोहन कौन है, कहते ये हमारी साधन की हमारे संबंधक देवता है, कहते श्री गोविंद देव कौन है, कहते हमारी अविधेय ठाकुर, अविधेय मतलब प्रोसेस है। बोले गोपीनाथ कौन है, बोले ये हमारे प्रयोजन देवता है, हमारी जीवन का जो लक्ष्य है, यद्यपि कृष्ण सब है लेकिन होने पर भी वो रस के हिसाब से कृष्ण तीन है, एक है पूर्ण,
एक पूर्णतर और एक पूर्णतम। वही कृष्ण जब द्वारका में रहते हैं वो पूर्ण, जब मथुरा में रहते हैं पूर्णतर, लेकिन वही कृष्ण जब वृंदावन में रहते हैं वो पूर्णतम है। लेकिन पूर्णतम कृष्ण में भी तीन कृष्ण है, कहते एक सखाओं का कृष्ण है और एक मैया जसोदा के कृष्ण है और एक श्री गोपियों का कृष्ण है। इसलिए लेकिन जो गोपियों का जो कृष्ण है ना वो पूर्णतम कृष्ण है, रस और माधुर्य पूर्ण रूप में श्री गोपीनाथ में प्रकट होता है। इसलिए श्रीमन महाप्रभु कहते हैं ना अहम बरनी न च गृहपति न बनस्त जत्रिवा। मैं गृहपति बन, हम कोई बरनी नहीं, कोई तपस्वी नहीं, कोई हम कुछ नहीं है। हम कौन है? गोपी भर तो पद कमल हो दास दासानु दास। हम कौन है? बोले गोपियों की जो भरता, जो गोपीनाथ है उनकी दासों का दासों का दासों का हम दास है। मतलब क्या है? बोले गोपियों ने जैसे भजन की है वो सर्वश्रेष्ठ भजन है, उनकी भजन जैसे जगत में कोई भजन नहीं कर सकते हैं। इसलिए गुरुदेव कहते थे कृष्ण सब जगह में तो अपना अभिमान किया डी के कृष्ण क्या डी के कृष्ण का डी घाकना था ये जथा माम प्रपदन्ते ताम तथैव भजामि हम। मतलब मेरे को जो जिस परिमाण से भजन करता है मैं उनकी उसी परिमाण के अनुरूप में प्रदान करता हूँ। मेरे को जो जैसे भजन करेगा वैसे प्रेम, लेकिन ये प्रतिज्ञा तो सब जगह में रखे, लेकिन जब रासलीला में आए गोपियों की सेवा की भावना देख करके कृष्ण को झुकना पड़ गया। बोले न पारे अहम निरबद्ध संजुजाम, हे गोपियां ब्रह्मा जैसे परमायु लेकर के भी तुम्हारी ऋणी में कभी नहीं चुका सकता हूँ। तुम लोग मेरे लिए पुत्र परिवार स्त्री दुनिया दारी सब कुछ मेरे लिए तुमने त्याग किया, तुम लोगों ने अपना कुछ भी नहीं देखा, इसलिए मैं संपूर्ण रूप में तुम्हारी चरण में मैं ऋणी हूँ है। इसलिए ये गोपियों की जो प्रेम है ना वो सर्वश्रेष्ठ है, है? इसलिए उसमें तीन तरह का रति बताया, एक है साधारण रति, एक है सामंजस्य रति और एक है समर्था रति। तीन तरह का रति बताया रूप गोस्वामी। कहते कुब्जा की जो प्रेम है साधारण प्रेम है, कृष्ण को पकड़ करके अपना घर में ले जाना चाहती है। कहते जो महिषियों का जो प्रेम है सामंजस्य, मतलब तब तक एक लड़की पूर्ण रूप में पति को सब कुछ देखती जब तक बच्चा नहीं हो जाता है। जब बच्चे हो जाते क्या होता है? जो प्रेम बढ़ जाती है। प्रेम कहाँ चले जाए? बच्चों के प्रति चली जाती है, बच्चों का प्रति प्रेम चली जाती है। इसलिए इनका जो रति है ये सामंजस्य, मतलब आधा तक प्रेम चला गया बच्चों के प्रति और थोड़ी बहुत रह गया पति का प्रति, इसलिए उनका रति को। लेकिन जो समर्था रति गोपियों को संतान नहीं, और उन लोग ने संपूर्ण रूप में तन मन सब कुछ केवल कृष्ण को मिल दिया, इसलिए समर्था रति। इसलिए ये गोपियां जो जो प्रेम है सर्वश्रेष्ठ प्रेम की, ये सर्वश्रेष्ठ है। इसलिए हाँ, इसलिए रस का तो बहुत विचार बताया, दास्य सख्य वात्सल्य मधुर रस है, उसमें उसका बहुत सारे भेद बताया, दास्य रस में किया, सख्य रस में किया और श्री वात्सल रस में किया, और मधुर रस में जो श्रृंगार रस है वो परिपूर्ण रूप में तन मन सब कुछ दे करके कृष्ण को जो सेवा करना केवल ये गोपियों की। इसलिए जो गोपीनाथ है ये हमारी प्रयोजन देवता, यही हमारे जीवन का लक्ष्य है। लेकिन ये तो हमारी प्रयोजन है, बोले श्री गोपीनाथ की, बोले श्री तोटा गोपीनाथ की, यही तो लक्ष्य है। लेकिन उसको मिलेगा कैसे? इसलिए कैसे मिलेगा? इसलिए श्री भक्ति विनोद ठाकुर ने वो अपना भजन को माध्यम से बताया। अभी जो भजन गा रहे थे ना, गोपीनाथ ममनी वेदना सोना आमी बिसाई दुर्जन सदा का मारत किछु नाही मोर होना। गोपीनाथ ममनी वेदना सोना, गोपीनाथ ममनी वेदना सोना। बामन गोस्वामी महाराज वो कहते थे रोज साधकों को रोज ये कीर्तन करने चाहिए, रोज ये कीर्तन साधकों को करने चाहिए। बोले क्यों? बोले हमारे हृदय में बहुत अनर्थ है, काम क्रोध लोभ है, काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य हमारे हृदय में भरा पड़ा हुआ है। ये हृदय में भगवान प्रकट नहीं हो सकते, इन हृदय में ठाकुर जी नहीं आ सकते। क्यों? गंदगी भरा पड़ा हुआ है। लेकिन हमें पता भी नहीं कितने गंदगी पड़ा हुआ,
हमें पता भी नहीं हम कितने गंदगी बढ़ा हुआ। इसलिए बामन गोस्वामी महाराज बोलते थे दो तीन कीर्तन को बोलते थे, एक तो गोपीनाथ मम निवेदन ये कीर्तन करना, क्योंकि इसी कीर्तन में कैसे हम विषयी दुर्जनी कामी क्रोधी खाल कपटी छल ऐसे कोई चीज नहीं जो हमारे हृदय में भरा पड़ा नहीं, ईर्षा द्वेष ये सब हमारे हृदय में भरा पड़ा हुआ हृदय में, लेकिन हमें पता ही नहीं, उसको हम तो संपत्ति मानकर हृदय में पल रहे हैं। लेकिन वो कहते थे हम अपनी आप ये चीज को हटा नहीं सकते हैं। अगर ये गोपीनाथ जी, अगर हमारे हृदय में अगर गोपीनाथ जी प्रकट होंगे, वो फिर कृपा करके ये सारे काम लोभ मोह को तब भी ये छुटा सकते हैं, हम अपने आप नहीं कर सकते। इसलिए कहते गोपीनाथ मम निवेदन सुना, गोपीनाथ जी आपके चरण में मेरा प्रार्थना है, हमें विषय दुर्जन सदा काम रत, हर समय काम में हम डूबे हुए हैं, कुछ नहीं मोर गुण गोपीनाथ, हमी तो काम मेरे दास, मैं तो काम का दास है, है? गोपीनाथ क्या इसलिए केवन सोधी वे मोरे तावन ना जानी भक्ति कर्म जड़वती पड़े ची संसार भर। गोपीनाथ जी अब कैसे हमें उद्धार करोगे, हमें भक्ति भक्ति कुछ पता ही नहीं। बहुत बढ़िया कीर्तन है, इसलिए बामन गोस्वामी महाराज बोलते थे रोज जरूरी कीर्तन करना, अगर भगवान की भक्ति में प्रवेश करना चाहते हो महाराज बोलते जरूर रोज ये कीर्तन करो। अगर सचमुच से कीर्तन को समझते हुए कीर्तन में क्या बोल रहे हैं अगर समझते हुए प्रार्थना करोगे ना, अगर गोपीनाथ की कृपा होगा हृदय से हमारी सारे काम करो तो जाएगा, पर जाएगा तो एक दिन गोपीनाथ हृदय में आकर के बैठ सकते हैं। इसलिए जो स्थली है महाप्रभु महाप्रभु परिकरों का सारे लीला स्थली है, इसलिए हम लोग बड़े भाग्यवान हैं जो कि ये स्थली में आए गोपीनाथ जी को दर्शन करना। अभी महाराज जी बता रहे थे ना महाप्रभु लास्ट में इसी विग्रह में समाहित हुए, एक दिन महाप्रभु भक्तों को साथ में कीर्तन कर रहे थे, करुणा दीदी देखो तो ठाकुर जी का मंदिर खोला नहीं, इसलिए एक दिन महाप्रभु यहाँ पर देख करके हम बोलना है, इसलिए यहाँ पर महाप्रभु भक्तों को साथ में नृत्य कीर्तन कर रहे थे, नृत्य कीर्तन कहते दो जगह में एक साथ में महाप्रभु दर्शन दिया, एक तो यहाँ पर और श्री जगन्नाथ मंदिर में, वहां पर भी यहाँ पर भी एक साथ में महाप्रभु भक्तों को साथ में कीर्तन कर रहे थे। निताई गौरांग जय निताई गौरांग निताई गौरांग जय निताई Krishna
परमानंदे हरि हरि बोल। महाप्रभु सामने खड़े होकर कीर्तन कर रहे थे, कीर्तन करते करते हठात महाप्रभु मंदिर में प्रवेश किया है। कितना खोली वो कितने समय लग रहा जान चुके एकदम एग्जैक्ट समय कितना अध घंटा यही मैंने अध घंटे तो समय जान चुके नहीं कितना अठारह खोली वो कितना अध घंटा कितना हो हाँ साढ़े आठ ठीक है। हरे कृष्ण। इसलिए महाप्रभु कीर्तन करते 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 महाप्रभु हठात उन्होंने मंदिर में प्रवेश किया। मंदिर में प्रवेश करते ही दरवाजा अपने आप बंद हो गया। पर थोड़ी देरी बाद में जो मंदिर को खोले देखा महाप्रभु वहां पर है नहीं। इसलिए महाप्रभु कहां पर गोपीनाथ जी का शरीर में प्रवेश किया कहते अभी भी एक चिन्ह है। तो गोपीनाथ में ठाकुर के शरीर में अभी भी एक चिन्ह है कहते महाप्रभु इधर से प्रवेश किया क्योंकि महाप्रभु और श्री गोपीनाथ जी एक ही है ना, एक ही है ना। जब एक ही हुआ दोनों मिल गए मतलब कोई आश्चर्य बात नहीं दोनों मिल गए। लेकिन हमारी उड़ीसा में लेकिन और कुछ जगह पर कुछ कुछ पीएचडी और कुछ क्या होता है ना रिसर्च करते हैं कुछ लोगों ने कहते नहीं महाप्रभु को तो मार कर खत्म कर दिया समुद्र में फेंक दिया नहीं कहीं गाड़ दिया है। कहते ये जितने लोग है ना सब बेकूफ मूर्ख है ये सब के सब गोखर है। गोखर मतलब गैया को अंदर में गद्दे और गद्दे को अंदर में भी ये लोग घृणित है क्योंकि इन लोगों ने भगवत तत्व को नहीं जानते हैं। क्योंकि भगवान का जो स्वरूप है बोले सचिदानंद रूपाय भगवान शरीर हमारे जैसे शरीर नहीं है सत चित और आनंदमय स्वरूप है। इसलिए श्रीमद् भागवत में श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बड़ी अच्छी कथा सुनाते हैं। वहां पर अगर भागवत पढ़ोगे वहां पर तीन तरह का कथा आई है कि जो माया के द्वारा जो मोहित व्यक्ति थे जीव माया के द्वारा जो मुग्ध लोग थे उन लोगों ने क्या देखा कृष्ण के प्यार में वो साढ़े आठ बजे ना हाँ ठीक साढ़े आठ बजे ना हाँ बैठो ठीक। इसलिए कहते साधारण को जो माया के द्वारा मोहित थे उन लोगों ने क्या देखा वो व्याध ने बाण मारे कृष्ण के प्यार में ये साधारण लोग देखा। इसलिए अब लोग प्रभास गए हो आप लोगों ने प्रभास क्षेत्र में गए होंगे देखना एक जगह है जहां पर दिखाते कृष्ण यहीं पर उन्होंने अपना शरीर ही छोड़े थे वहीं पर दिखाते। लेकिन ये चीज को देवता लोग ने क्या देखा बोले देवता लोग ने देखा हठात जैसे एक बिजली चमकी घने सौदा मिनी जता कि जैसे एक बिजली चमकी अब बिजली चमकते हुए हठात वो बिजली कहीं अंतर ध्यान हो गए। इसलिए उन लोगों ने इतना ही देखा। लेकिन शंकर और ब्रह्मा जी क्यों भक्त है ना ब्रह्मा जी कौन है ये हमारी संप्रदाय का आदि गुरु है हैं। इसलिए हमारे संप्रदाय का आदि गुरु ब्रह्मा जी शंकर जी कौन है वैष्णवानाम यथा संभो ये परम वैष्णव शंकर जी। इन ये दो लोगों ने सही लीलाओं को देखा है। इन लोगों ने क्या देखा इन लोगों ने देखा कैसे एक गोलोक वृंदावन से एक विमान कैसे उतरा एक विमान वहां पर उतरा और उसी विमान में कृष्ण बैठे और कृष्ण बैठते हुए वो विमान धीरे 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 मोह जन तप सत्य लोक पार करते करते गए ब्रह्मा जी ब्रह्मलोक में स्वागत की शिव लोक में श्री शंकर जी स्वागत की भक्त प्रभु जी उसको पीछे हटा दो। इसलिए उन्होंने शंकर जी उनको शिव लोक में उनको दर्शन किया है। इसलिए ब्रह्मा शंकर ने ही इनकी सही रूप को ब्रह्मा शंकर ने दर्शन किया है। इसलिए और इसलिए विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर की सुंदर कथा सुनाते हैं हाँ ध्यान देकर सुनो ये कथा स्टोरी को याद रखना। इसलिए विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर क्या कहते हैं कहते एक समय कोई एक जादूगर किसी राज दरबार में जादू विद्या दिखाने के लिए आए। जब दिखाने के लिए आए उसने ऐसे वो तो पति पत्नी और उनको दो बच्चे थे उसने ऐसे जादू विद्या दिखाई हाथ की इतने सुंदर सफाई दिखाए ना वहां पर राजा रानी और सबके सब मंत्री और सबके सब वहां के प्रजा लोग बैठे हुए थे। राजा रानी इतने खुश हो गए उसका जादू विद्या देख करके। रानी ने किया कि गले में एक सुंदर हार थी उन्होंने हार को निकाल करके वो जादूगर की पत्नी को हाथ में उन्होंने पकड़वा दिया। वो इतने खुश हो गए और उनको दो बच्चे थे इतने में दो बच्चे एक साथ में झपटे वो अलंकार को दोनों एक साथ में नेकलेस को दोनों बच्चे पकड़ करके
दोनों खींच रहे हैं, बोले मुझे चाहिए, वो ये कहते मुझे चाहिए। अभी उसको कोई छोड़ना नहीं चाह रहे। अभी ये दोनों बच्चों के पास में था तलवार, एक साथ में दोनों बच्चों ने तलवार को निकाली और दोनों दोनों को एक साथ में मारे गले में, और दोनों का गला कट गया और वहां लहू लुहान हो गया, वहां खून से लथपथ हो गई। उनकी माता जी ने जब देखा मेरे दोनों बच्चे चले गए, वो भी उठाया तलवार, अभी गला काट गया। जब उसको पति ने देखा मेरे दोनों बच्चे और पत्नी गई, वो भी उठाया तलवार, वो भी गले को काट दिया। वहां पर रक्त रक्त खून खून हो गया। वहां जितने लोग बैठे हुए थे इसको देख करके, पहले तो बड़े प्रसन्न हो रहे थे और लास्ट इसको देख करके इतने दुखी हो गए। रानी बड़ी दुखी हो गई, बोले मैंने इसे क्यों की, मैंने हार नहीं देता तो ये अनहोनी होता ही नहीं, मैंने ये हार हमने क्यों दी है, मैंने ये हार हमने क्यों दी। दुखी हो गई, बोले ये शरीर को लेकर संस्कार कर दो। शरीर को संस्कार कर दिया। कि दो दिन बाद में एक पत्र आया है, बोले महाराज महारानी हमारी प्रणाम स्वीकार हो, हम जो हाथ की सफाई आपकी राज दरबार में दिखाया था, पहला पुरस्कार रूप में तो एक नेकलेस दिया, हार दिया था, लेकिन लास्ट मैंने जो दिखाया, लास्ट मेरी जो हाथ की सफाई थी, उसका तो अपने उपहार दिया ही नहीं, हम कोई मरे ही नहीं, हम कोई नहीं मरे, हमारी ये एड्रेस है, हम बच्चों को साथ में दोनों पति पत्नी बढ़िया से अच्छे तरह से है, इसलिए हमें लास्ट का जो हाथ सफाई की हमें पुरस्कार चाहिए। राजा तो पढ़ करके बोले क्या जिंदा, हमारे सामने मरे, उनका शरीर को संस्कार किया, अभी जिंदा कैसे। उन्होंने मंत्री को बुलाया, रानी को बुलाया, पत्र पढ़वाया, बोले इनका देखो ये पत्र है, बोले चलो देखने के लिए। उन्होंने और कुछ उपहार लेकर जब गए, इतने में देखा वो दो पति पत्नी बच्चों को साथ में मुस्कुराते हुए उधर से आ रहे थे, और राजा रानी को गले में माला पहनाया। बोले भैया ये क्या। तब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं, भैया अगर एक जादूगर अगर ऐसे हाथ की सफाई को दिखा सकता है, लेकिन जस्य प्रभा प्रभवतो जग दंड कोटि कोटि सु अशेष वसुधात विभूत विरणम है, बोले जिनकी केवल एक इच्छा मात्र से ही कितने ब्रह्मांड में सृष्टि स्थिति प्रलय हो जाते हैं, केवल केवल इच्छा मात्र से ही, इच्छा से ही हाँ, वो क्या नहीं कर सकते, वो क्या नहीं कर सकते। इसलिए फिर वो लीला किया था, बोले ये असुरों को मोहित करने के लिए, ये राक्षसों को मोहित करने के लिए कृष्ण को जो दिखाई पड़ा, बाण मार दिए, प्यार में लग गया। अरे प्यार में कोई बाण लगे से कोई मर जाता है। और जिस समय भीष्म पितामह, भीष्म आप सुने होंगे, जब भगवान को बाण मार रहे थे, सारा शरीर में छेल छिल गया है। इसलिए जिनकी है, जिन्होंने महाभारत युद्ध में युद्ध किया है, जिसने इतने राक्षसों को मारे और इतने दैत्यों को उन्होंने पछाड़ डाले, छह दिन में जो पुतना को मारे, एक महीना में जो सगड़ा सुर को मारे, तीन महीना में त्रिणावर्त, चार साल में उन्होंने अघासुर बकासुर कालियनाग गिरिराज उठा लिए, जिन्हें दवा पान कर लिया, जिसने जिन्हें कालिया हृद में जिसने नाचे, कहते उनको कोई बाण मर गया, मर गए नहीं। इसलिए जो महाप्रभु को जो लीला में जो कहते हैं, अरे महाप्रभु को मार दिए, पुरी के लोगों ने कही, ये सब गधे, सब मूर्ख लोग हैं, इनको कुछ पता ही नहीं, इनको धर्म तत्व के ऊपर उनको कुछ पता नहीं। इसलिए भगवान लास्ट में तोटा गोपीनाथ में ही महाप्रभु ने, जगन्नाथ जो तोटा गोपीनाथ में ही महाप्रभु ने मिल गए, अपना लीला संवरण करते हुए अपना धाम में चले गए। बोले श्री सच्चिदानंद गौर हरि की, बोले श्री चैतन्य महाप्रभु की, बोले श्री तोटा गोपीनाथ की, बोले श्री तोटा गोपीनाथ की। देखो अभी ठाकुर को दर्शन करके 5-7 मिनट दर्शन हो जाएगा, दर्शन करके हम सीधा जाएंगे। जो सामने जो है ना, उसका नाम है चटक पर्वत। उसका नाम क्या है? चटक पर्वत है। चटक पर्वत क्या, महाप्रभु जब यहाँ पर आते थे, उनको लगता था साक्षात इसे वृंदावन में आ गए, लेकिन वो चटक पर्वत सुंदर सा पर्वत था, महाप्रभु उसको जब दर्शन करते थे, उनको श्री गिरिराज गोवर्धन की स्फूर्ति होती थी, गिरिराज गोवर्धन की स्फूर्ति होती थी, इसलिए इसका नाम है चटक पर्वत। चटक पर्वत मतलब क्या, बोले चटक मतलब चातक, चटक मतलब नहीं, ये चातक, ये की चिड़िया है। इसलिए स्कंद पुराण में बताया,
चार ही तरह के श्रोता है, कितने तरह के अभी मैं बोलूंगा और कल आपसे सुनूंगा, आज मैं बोलूंगा कल सुनूंगा। चार तरह का श्रोता में जो अच्छे श्रोता है, चार तरह का, पहला नंबर चातक बताया। चातक मतलब क्या है? ये चातक एक चिड़िया है, ये चातक एक चिड़िया है, चकोरा जिसको कहते हैं चकोरा। ये चिड़िया कभी भी नदी का पानी पिएगा नहीं, किसी तालाब का पानी नहीं पिएगा, किसी कुएं का पानी नहीं पिएगा। वो तब भी पानी पिएगा जब बारिश ही हो। स्वाधी नक्षत्र का पानी पीता है, हैं? स्वाधी नक्षत्र का पानी पीता है, हैं? इसलिए इसका मतलब है हमें भक्ति कैसे करनी चाहिए, बोले चातक जैसे, हैं? इसलिए चातक जैसे, इसलिए चातक हर समय देखना, जब बारिश होता नहीं हो वो हर समय कहता है प्यास हम प्यास हम प्यास हम। वो चातक चिड़िया एकदम टकटक लगा करके मेघ को तरफ में देखेगा और किसी तरफ में देखेगा नहीं, केवल देखेगा मेघ मेघ और कुछ नहीं, कब बारिश ही हो। इसलिए कहते हैं एक श्लोक में, बोले भले ही मेरे ऊपर में वज्र गिर करके मेघ मेरे को मार दे, पीऊंगा तो केवल स्वाधीन नक्षत्र का पानी पीऊंगा, भले ही तुम मेरे को वज्र देख रहे मार दो, भले ही सुखा दो, जो कुछ कर दो, लेकिन केवल पिएंगे तो एक ही पानी पिएंगे स्वाधीन नक्षत्र का। एक उदाहरण दिया, एक गंगा नदी थी, गंगा नदी किनारे में एक वृक्ष था, वो वृक्ष के ऊपर में एक चिड़िया बैठा हुआ था, चातक चिड़िया। इतने के बहेलिया ने आया, वो चातक चिड़िया को बाण मारी, बाण मारते लगा तो उसके ऊपर में, लगते ही वो गिरा कहां पर, पानी में। लेकिन पानी कौन सा पानी था? गंगा, गंगा पानी पवित्र, अंतिम समय में गंगा पानी किसको मिल जाए ना, मुक्ति मिल जाती है। लेकिन गिरा तो गंगा पानी में, लेकिन गिरते ही अपना मुंह बंद कर दिया, अपना मुंह बंद कर दिया। अब नहीं, गंगा भले ही जितने पवित्र पानी क्यों नहीं हो, पिएंगे तो केवल स्वाद ही नक्षत्र का पानी पियूंगा और किसी पानी को हम नहीं पिएंगे। इसलिए चातक का जीवन क्या, केवल मेघ। उसी तरह कहते भक्ति कैसे करनी चाहिए, बोले चातक जैसे, चातक जैसे। इसलिए हमारे लक्ष्य कौन है? गोपीनाथ। लक्ष्य कौन है? और कोई चीज लक्ष्य नहीं। इसलिए हमारे गुरु जी भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज कहते थे, बोले भैया साधन करने से पहले अपना लक्ष्य को ठीक कर लो, अपना लक्ष्य को ठीक करो। लक्ष्य ठीक करो मतलब क्या, जीवन का लक्ष्य क्या तुम्हारी है? हमारी लक्ष्य है गोपीनाथ, ये हमारी लक्ष्य है। हमें और किसी चीज की नहीं चाहिए, हमें सख्य का कृष्ण नहीं चाहिए, दास्य रस का कृष्ण नहीं चाहिए, बात्सल रस का कृष्ण नहीं चाहिए। कौन सा रस चाहिए? केवल गोपीनाथ, क्या ही कृष्ण हमें चाहिए। इसलिए गोपीनाथ हमारे प्रयोजन देवता, इसलिए चाती पर जो पर्वत है इसका नाम चटक पर्वत है। यहाँ पर प्रभुपाद का जन्म, प्रभुपाद ने यहीं पर जो 64 मठ प्रभुपाद ने स्थापन किया था, ये 64 मठ में ये एक मठ है। अभी जहाँ पर हम जाएंगे, जहाँ पर प्रभुपाद बैठ कर भजन किए और प्रभुपाद बैठ करके साधन किए थे, अभी ये गोपीनाथ दर्शन करते हुए हम लोग ने प्रभुपाद का भजन कुटीर दर्शन करेंगे, और प्रभुपाद जहाँ पर भजन किया भक्ति किया वो मंदिर दर्शन करेंगे, फिर दर्शन करते हुए फिर हम जाएंगे हमारे गुरु जी के मठ में जाएंगे, जहाँ पर हमने बैठ करके थोड़ा नाश्ता करेंगे, प्रसाद करेंगे, फिर आस पास में बहुत सारी मंदिर है उसको दर्शन करते हुए जाएंगे। और शाम को हरे कृष्णा, शाम को भी हम लोग जाएंगे, गंभीरा जाएंगे, सिद्ध गोकुल जाएंगे, और जो हमारे भारतीय जो भक्त लोग हैं, जो लोग हम लोग जगन्नाथ मंदिर दर्शन कराएंगे। जगन्नाथ आप लोग गए नहीं ना? गए कल गए थे, हाँ ठीक है। हम लोग जो भारत के जो लोग और लोग हैं, हम लोग श्री जगन्नाथ जी की मंदिर में जाकर के जगन्नाथ जी को हम दर्शन कर लेंगे। और आज देखो, आज है, आज शाम को जगन्नाथ जी की महाप्रसाद है, जगन्नाथ जी की महाप्रसाद शाम को, जगन्नाथ जी का प्रसाद हम मंदिर में कोशिश करेंगे, जगन्नाथ जी का प्रसाद रोज रोज मंदिर में मंगवा करके रोज रोज हम जगन्नाथ जी का प्रसाद पाएंगे। कारण है तो जगन्नाथ जी का जो भात जगत पसरा, ये जो जगन्नाथ जी का प्रसाद, दो मिनट सुन लो, जगन्नाथ जी का प्रसाद क्या महिमा है। बोले एक समय नारद जी, ध्यान देकर सुनो, एक समय श्री नारद जी, हरे बोल नारद जी, एक समय उनको पता चला अगर कोई जगन्नाथ जी का एक बार प्रसाद कोई पाता है ना, फिर वो व्यक्ति जन्म मृत्यु दुख कष्ट से चिरकाल के लिए मुक्त होकर के भगवत धाम को चले जाते हैं। नारद जी को सुना, तो इतने में नारद जी लक्ष्मी के पास में गए, बोले लक्ष्मी माँ थोड़ी सी मेरे को प्रसाद, बोले कितने भाग्य से मैंने भगवान के लिए रसोई बनाती हूँ,
ठाकुर जी खाने के बाद जो बच जाती हैं उसको खा करके जीविका निर्वाह करुणा दीदी एक दिन तू प्रसाद दे रहे ना प्रसाद कथा सुन जाओ बैठ जाओ इसलिए कितना महिमा इसकी है इसलिए जगन्नाथ जी हाँ तब जो प्रसाद इतने में लक्ष्मी भगा दी बोले जो ठाकुर जी अधरा मृत रूप में छोड़ देते उसको मैं खाती हूँ तो बीच से कहा भाग यहाँ से उन भगा दिए भगा दिए तो उन्होंने श्री नारायण को पास में गई बोले प्रभु जी मैया तुम्हारे को भगा दिए बोले प्रसाद नहीं मिलेगा तो नारायण बोले एक काम कर सकते हो बोले प्रभु जो बोलोगे सो करूंगा बोले थोड़ा कठोर तपस्या करना पड़ेगा बोले हाँ करेंगे बोले बताओ बोले देखो मेरे मंदिर को पीछे एक कुआ है वो ढका हुआ है वो ढकन को निकालना निकाल करके उसमें स्नान करना उसको उसमें समझ गए कि नहीं वो ढकन को निकाल करके वो कुएं में स्नान करना स्नान करते ही तुम्हारी ये नारद जी बोले तुम्हारी ये नारद शरीर छूट जाएगा तुम एक बड़ी सुंदर गोपी मूर्ति धारण करोगे हैं गोपी मूर्ति धारण करोगे वो गोपी मूर्ति लेकर के माँ लक्ष्मी के पास में जाना और उनके चरण की सेवा करना और इतने सेवा करोगे जिसमें माँ लक्ष्मी रीझ जाए उसको कुछ दिए बगैर और रह ही नहीं सकते वो मजबूरी बन जाए कुछ देने के लिए फिर जब मजबूरी बन जाएगी फिर ऐसे नहीं मांगना तीन बार उनसे कसम खिलाना तीन बार कसम खिला करके मांगना फिर तो मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा नारद जी गोपी बन करके लक्ष्मी के पास में गई इतने सेवा की उन्हें लक्ष्मी की अब देखना पत्नी जब ज्यादा सेवा करती है ना पति को पचाता भैया दाल में कुछ काला है इतने सेवा क्यों कर रहे जरूर कुछ मांगेगी तभी तो ज्यादा सेवा करती है ना इसलिए उसने इतने सेवा की मैया लक्ष्मी बोली भैया बड़ी सेविका हमने देखी लेकिन तेरी जैसे सेविका हमने नहीं देखी मैं बहुत खुश आज जो मांगोगे सो देने के लिए तैयार हूं तो बोले अब दे सकते बोले हाँ बोलो बोले थोड़ी सी ठाकुर जी की प्रसाद दो ठाकुर जी की थोड़ी सी प्रसाद दो बोले तुम बताओ तुम सही सही कौन है लगता है तू साधारण है नहीं क्योंकि इतना दिन से तू जो सेवा कर रही थी ना मैं तो यही सोच रहा था ये कारण क्या इतना क्यों सेवा कर रही है तुम सही सही बताओ तू है कौन फिर से नारद जी वहां पर प्रकट हुए बोले हाँ तुमने पहले आया था ना कितने हजार साल पहले तुमने आया था ना ठाकुर को प्रसाद पाने के लिए बोले हाँ बोले तुमको ये रास्ता किसने दिखाया बोले प्रभु स्वयं नारायण मेरे को बताया ऐसे चरण सेवा कर लक्ष्मी की लक्ष्मी खुश होकर तो दे सकती है और उन्होंने तो प्रतिज्ञा कर चुकी है जब ठाकुर जी प्रसाद पाए माँ लक्ष्मी ने दाल भात चावल जो था ना उन्होंने मिलाया करके उन्होंने थोड़ी सी नारद जी को दिया और नारद जी प्रसाद पाते ही इतने आनंद नाचते पहुंचा कैलाश में वहां पर शंकर जी बैठे हुए थे बोले भैया क्या बात है आज नारद इतनी उछल कूद क्यों रहे बोले भैया क्या बात आज इतना आनंद क्यों बोले ठाकुर जी की प्रसाद मिला है बोले क्या अकेले खा लिए ना मेरे लिए कुछ लाए हो बोले अरे कितने हजार साल के बाद में थोड़ी सी उनकी हाँ थोड़ी सी प्रसाद मिला बोले नियम है प्रसाद बांट कर खानी चाहिए फिर तो बैकुंठ जाते हैं हाँ? देखो ना थोड़ी लगा होगा देखा सचमुच से नारद जी के हाथ में अन्न का केवल एक दाना चावल लगा हुआ था बोले भैया इतना प्रसाद बहुत है इतने में शंकर जी केवल एक किणिका पाए तो शंकर जी नाचना शुरू आरंभ कर दिया तांडव नृत्य करना शुरू कर दिया वहां माता पार्वती थी बोले भैया क्या बात है आज इतने क्यों नारद जी शंकर जी क्यों नाच रहे हैं कारण क्या बोले कारण पता चला इनको जगन्नाथ जी का प्रसाद मिला पार्वती बोली शंकर जी को मेरे लिए प्रसाद रखना अकेला अकेला खा लिए बोले अरे एक किणिका था बोले देखो मैं आपकी धर्म पत्नी हूँ पति को जो मिलेगा आधा हिस्सा पत्नी का आधा हिस्सा इसलिए मेरी आधा हिस्सा थी जो मिली उसमें आधा थी बोले अरे बड़े दिनों के बाद में नारद जी के हाथ में किणिका था बोले जो था उसमें आधा मेरी थी इतने में मैया पार्वती को तो क्रोध आ गई बोले नारद जी बड़े स्वार्थी बने अकेले खाए फिर श्री शंकर जी को मिला वो भी अकेले खा लिया बोले मैं और कैलाश में नहीं रहूंगी ये कैलाश छोड़कर मरते जगत में जाऊंगी और मैं तुम्हारी जैसे दोनों जैसे स्वार्थी नहीं बनूंगी मैं खाऊंगी जगन्नाथ जी का प्रसाद और दुनिया को लुटाऊंगी इसलिए हिंदी में कहते हैं जगन्नाथ जी का भात और जगत पसारे हाथ अब देखना घर की माँ क्या करती है रोसी बनाकर पहले खाती है किसको खिलाएगी पति को बच्चों को फिर लास्ट में खाती है वो माँ है ना
इसलिए बोले भैया मैं पहले सारे बच्चों को खिलाऊंगी, इसलिए हर जगह में प्रसाद केवल प्रसाद, लेकिन जगन्नाथपुरी के जो प्रसाद प्रसाद नहीं, वो महा महाप्रसाद है। इसलिए जिस प्रसाद की ब्रह्मा शंकर नारद उद्धव जिस प्रसाद के लिए तरसते हैं, और जो प्रसाद के लिए माँ पार्वती उन्होंने छोड़ दिया, उन्होंने कैलाश छोड़कर कहाँ चली आई, आ गई जगन्नाथपुरी में आ गई। इसलिए आज वो प्रसाद जगन्नाथ का प्रसाद आज रात को सभी को जगन्नाथ की प्रसाद मिलेगा, ठीक है। बोले श्री महाप्रसाद की, अरे जोर से बोलो, बोले श्री महाप्रसाद की, सचिनंदन गौर हरि की जय, जय श्री राधे श्याम। हाँ आज महाप्रसाद है, हाँ आज कोई भक्त देंगे।